ये है मारुति आर्टिगा। इसमें प्रॉब्लम है कि इसमें जो चाबी की लाइट नहीं आ रही है, चाबी की लाइट नहीं आ रही। तो इसका एक शॉर्टकट है स्टार्ट करने के लिए। ये है फ्यूज़ 7.5 का आता है, यहाँ पे 30 नंबर का लगा है इनमें। इसको जो है करंट नहीं आ रही, इसमें डायरेक्ट मेन दिए दे में इसमें मेन दिए तो इसमें जो है लगा, अच्छे से लगा इसमें चाबी की लाइट आ गई, गाड़ी भी स्टार्ट हो गई। निकाल, वायर निकालने से जो है सेल भी नहीं दे रही, लाइट भी नहीं। वायर लगाया, स्टार्ट हो गई। तो इसमें अभी वायरिंग का प्रॉब्लम है, किसका प्रॉब्लम है वो चेक करके हम देखते हैं। फॉल्ट मिला है, दिख रहा है वायर, ये इसका प्रॉब्लम था। इस वजह से जो है इसमें करंट कम आ रहा था, वीक आ रहा था।